हर साल की तरह इस साल भी जश्न आजादी शायाना शान तरीके से मनाया गया पाकिस्तान के पिछहत्तरवे योम आजादी के मौके पर एडमिनिस्ट्रेटर फिशरमैन कोब्राहिमी की सरब्राहिजीम डायमंड जुबली लांच रैली का एहतमाम किया गया इस प्रोग्राम के मेहमान खसूसी वफाकी वजी सैद अब्दुल्का पटेल थे जबकि पाकिस्तान मेरी सिक्योरिटी एजेंसी के डायरेक्टर जनरल मोहम्मद फारूक पाकिस्तान रेंजर सिंह के ब्रिगेडियर तो पाकिस्तान नेवी के कमोडोर आबिद हुसैन और पाकिस्तान कोस्ट गार्ड के कर्नल वकार ने तौर पर शिरकत की सैकड़ों लांचों पर मुश्तम रैली में हजारों माहीगिरों ने शिरकत करके मिली यजी का मुजाहरा किया बोर्ड रैली में शामिल कश्तियों को सब्स इलाली सजाया गया था रैली का आगाज केमाड़ी बंदरगाह ऐसी हुआ पाकिस्तान जिंदाबाद और पाक फोज जिंदाबाद के फलक शिगा नारों से गूंज उठी वतन अजीज की मोबत ऐसी सरशार माहगीरों का जोश व जज्बा काबिल दीद था तकरीब के मेहमान खसूस वफाकी वजीर सेहत अब्दुल कादिर पटेल ने रैली के शुरुआत से खिताब करते हुए कहा आप सब देख रहे हैं कि ये माहगीर कम्युनिटी जिसने हमेशा पाकिस्तान की फौज को टीम का किरदार अदा किया है आज भी हम अपने जवानों अपने मुल्क के मुआवजों के साथ सीसा पिलाई हुई दीवार की तरह खड़े हैं, किसी कुर्बानी से दरे नहीं करेंगे पाकिस्तान का हर फिशरमैन पाकिस्तान पे मर मिटने के लिए हर वक्त बेताब है पाकिस्तान इस मौके पर पाकिस्तान की पचहत्तरवी साल का केक भी काटा गया समंदर में हर तरफ कौमी नगमो की गूंज सुनाई दे रही थी केमाड़ी बंदरगाह से शुरू होने वाली ये रैली मुख्तलिफ जजियो से होती हुई अपने मकर मकाम पर इख्तदाम पजीर हुई इस मौके पर एडमिनिस्ट्रेटर फिशरमैन कोऑपरेटिव सोसाइटी के जाहद इब्राहिम बट्टी ने इंडस आईकॉन के नुमाइंदे अब्दुल सत्तार मंद्रा से खसूस बातचीत करते हुए कहा नाजीन मेरे साथ मौजूद हैं फिशरमैन कोऑपरेटिव सोसाइटी के एडमिनिस्ट्रेटर जाहेद इब्राहिम भट्टी साहब आई आज के रैली के हवाले से इनसे जानते और बात करते हैं वालेकुम सलाम राय भाई आज जो रैली के जो अजीम शान रैली थी इसके बारे में आज बताएं हमें आ, सर ये वाकई आज पाकिस्तान का पिछहत्तरवा साल है अजम अली शाहान शाद रहे पाकिस्तान का आज दिन था चौदह अगस्त का आज़ादी का दिन था हमेशा हर साल मनाते हैं हम फिशरमैन कम्युनिटी और हर साल ही रैली होती है इस कराची चैनल के अंदर अंदर इस बार कुछ हमने स्पेशल किया इस रैली को हमने हमारे बच्चों को इंगेज किया हमने हमारी अफवाज को इंगेज किया ये बेसिकली ये रैली पाकिस्तान मेरी टाइम सिक्योरिटी एजेंसी पाकिस्तान नेवी एंड फ़िशरमैन कोऑपरेटिव सोसाइटी और पाकिस्तान बोनाफाइड फ़िशरमैन कम्युनिटी के इश्तराक से ये रैली निकाली गई थी जिसके जिसमें के माहगरों ने भरपूर अंदाज़ में इसमें शिरकत की और दुनिया को एक मैसेज दिया कि फ़िशरमैन कम्युनिटी हमेशा अपनी अफवाज के साथ हैं और कभी भी इस मुल्क पाकिस्तान पे अगर कोई मुश्किल वक्त आया तो सबसे पहले अपनी अफवाज के साथ ये माहगीर आगे खड़े होंगे और दुश्मनों को नस्त व कर देंगे इस्पेशली इसकी जो इस रैली का मकसद और अच्छा बनाने का ये था के फ़िशरमैन का सोसाइटी में भी मैं कम्युनिटी फ़िशरमैन कम्युनिटी से मैं एडमिनिस्ट्रेटर हूं तो मेरी जो कम्युनिटी है उन्होंने भी मुझे बहुत अप्रोच किया था कि इस बार हम अपनी अफवाज के साथ भरपूर और जोश और अंदाज के साथ ये रैली निकालें तो माशाल्लाह वेल पूरा मैनेजमेंट जो इसका था वो फिशरमैन वो कोऑपरेटिव सोसाइटी पाकिस्तान बोनाफाइड फिशरमैन फोरम पाकिस्तान मेरी टाइम सिक्योरिटी एजेंसी पाकिस्तान मेरीन्स और तमाम अफवाज जो मुझे खुशी की इस बात की है कि तमाम अफवाज के सरबरान ने यहाँ आकर हमें इज्जत बख्शी पाकिस्तान रेंजर्स के सरबरा थे आ, आ, मेरीन्स के थे कोस्ट गार्ड के थे मतलब बशमूल हर हर अफवाज का यहाँ पे ऑफिशियल यहाँ पे मौजूद थे बड़ी खुशी हुई माहगीरों को भी बहुत खुशी हुई अपनी अफवाज के सरबरान को अपने अंदर पाकर और ताला आगे भी आगे जब भी ये चौदह अगस्त का इवेंट आएगा हम और मज़ीद इसको और बेहतर से बेहतर करने की कोशिश करेंगे इनशाल्ल्ला अगले साल जिंदगी रही तो ये इवेंट इनशाला पूरी कराची के जो कराची के शहरी हैं इन शाह तला हम उनको भी इनवाइट करेंगे विदाउट पे उनके लिए बोटें रखेंगे उनके लिए बोट्स रखेंगे हर चीज़ उनको सहूलत देंगे फ़िशरमैन कम्युनिटी अपने शहरीों के साथ भी इंशाल्लाह और और इससे मज़ीद और शानदार और बड़ी रैली इनशा अगले साल निकालेंगे चौदह अगस्त जाहिर भाई क्या पैगाम देंगे आज जश्न आज़ादी के हवाले से पूरी कौम को सर जश्न आज़ादी के हवाले से पूरे कौम को तो मैं यगानगत का पैगाम दूँगा क्योंकि हमारे बुज़ुर्गों ने भी जब वहाँ उस ज़माने में जब एक थे तो ये मुल्क खुदा दाद पाकिस्तान हासिल किया इस वक्त थोड़ा बहुत मुश्किल में है ऐसा नहीं है पाकिस्तान लेकिन हम आवाम अगर हम एक जगह पर इत्याद अपने सफ़ों में इत्याद बरकरार रखेंगे और अपनी अफवाज का साथ देंगे तो इन ताला कोई भी दुश्मन बुरी नज़र से हमारे मुल्क को नहीं देखेगा इंशाल्लाह तला सब इत्याद और यगानियत का मेरा मैसेज है मेरी पूरी फिशरमैन कम्यूनिटी को और पाकिस्तान की कौम को भी बहुत शुक्रिया जाहिर साहब